सभी भक्तों को ओम साईं राम श्री बाबा का दर्शन करिए पूरा देखिए और, दे और बाबा का ध्यान करके मंत्र को मन ही मन जाप करते हुए बाबा से अपनी मनोकामना आपकी मनोकामना बाबा जरूर पूर्ण करेंगे ओम साईं राम ओम श्री साई नमः, ओम श्री साई नमः, ओम श्री श्रीसयिन श्री नमः ॐ श्री सा... ॐ श्री साईनाथाय नमः ॐ श्री नमः ॐ श्री ॐ श्री सायिनाथय नमः ॐ श्री सायिनाथ ॐ श्री साईनाथयम् श्री सायिनाथाय नमः ॐ श्री सा